हेलो फ्रेंड, और सर्विस जोन में आपका स्वागत है। ये हमारी ही रेंट की मशीन थी जो हम कस्टमर से यहाँ से उठा के लाए हैं। अब हम इसका ना ब्लोअर निकालने की कोशिश करेंगे। ब्लोअर निकाल के उसको ढंग से क्लीन करेंगे। जो वही सारी थी वो इसी का फॉल्ट था और इसको आज हम क्लियर करते हैं। ये दोस्तों पहले हम फ्रंट ढक्कन हटाते हैं और इसके अंदर जो अपना फ़िल्टर जाली होती है उसको हमने अभी खोल रखा है। वो कस्टमर के वहीं पे रह गया है हमारे। ये इसमें 2 स्क्रू लगे होते हैं अपने। ये हमारी ही मशीन है तो हमने देखो ये कोयल रिपेयर कर रखी है। ये हमारे डिस्प्ले के कनेक्टर वायर, हम इसमें वायर को हटा देते हैं। कोशिश करो कि कोई भी लोग ना टूटे और ना कस्टमर का ही नुकसान होता है। और हमारी ये पीसीबी होती है। ये हमारा रूम सेंसर, इसको भी हम हटा लेंगे। पहले कोशिश करेंगे ब्लोअर निकालने के लिए, क्योंकि हमारा ब्लोअर जो होता है वो इधर से हमें शो करेगा। बट हम इसको निकालने के लिए पहले हमको ये कूलिंग कोयल हटानी पड़ेगी। कूलिंग कोयल के ज़्यादातर मोस्टली हमारे जो स्क्रूज़ होते हैं हमने ये हटाए हुए हैं, क्योंकि पहले भी हम इस कोयल पे काम कर चुके हैं। तो यहाँ पे 1-2 स्क्रू होते हैं वो हमने हटाए हुए हैं। अब ये कोयल आराम से निकल जाती है। और यहाँ से इसको थोड़ा सा पुश करके, ये दोस्तों हमारी कोयल हट गई है। ये देखो कोयल दोस्तों, हम जब भी हम सर्विस करते हैं तो मोस्टली हमारी ये चीज़ें जो डस्ट से भरी होती है ये कभी क्लीन नहीं होती। प्रेशर पंप से जहाँ भी हम मारते हैं ये नीचे का पोर्शन और ये ऊपर का पोर्शन यहीं पे हमारा लगता है। ये यहाँ पे नहीं लग पाती। और ये नीचे कभी भी आप कोशिश करो कि 4-1 साल में अगर जो आपको दिक्कत आ रही है तो कोशिश करो कि उसमें अंदर कोयल निकलवा के उसको सर्विस कराए। थोड़ी सी महंगी पड़ती है दोस्तों ब्लोअर मोटर से। ये देखिए ये सारी डस्ट है। इसको अभी जब हमारे सामने खुला है तो हम कोशिश करेंगे इसको बिल्कुल क्लीन करके दोबारा इसको लगाए। ये देखिए दोस्तों, ये फिर भी थोड़ा साफ़ है, क्योंकि जो हम प्रेशर पंप मारते हैं ना वो नीचे की तरफ से जब हम मारते हैं तो प्रेशर पंप की जो स्पीड होती है वो इधर की तरफ लगती है और ब्लोअर को इस तरीके से घुमाती है। तो जितनी भी हमारी डस्ट होती है वो सारी रिमूव हो जाती है। यहाँ से डस्ट यहीं से सारा निकल जाता है। अभी हम ब्लोअर निकालते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये आपको दिख रहा होगा एक स्क्रू लगा हुआ है। ये रहा स्क्रू। हम स्क्रू खोल के इसको ब्लोअर को बाहर निकाल लेंगे। यहाँ हमारे यहाँ पे एक रबड़ होती है, यहाँ पे स्क्रू भी होते हैं, कभी कभार कोई लॉक भी होते हैं। ये हमें इसको कहते हैं, इसमें एक रबड़ होती है। ये रही रबड़ दोस्तों, ये एक तरह का बेरिंग का काम करती है। ये हमारी यहाँ पे लगी होती है इसमें सॉफ्ट में। अब ये दोस्तों हम ब्लोअर निकालेंगे, इसको हम रख देते हैं साइड में। यहाँ से स्क्रू खोलेंगे हम पहले, वो हटा के अपनी तरफ पीछे की तरफ इसको हम खींचेंगे ब्लोअर को। ये हमारी ब्लोअर हमारे हाथ में। अब इसको देखेंगे, ज़्यादातर जो ब्लोअर में दिक्कत तो नहीं है, कहीं से ब्रेक तो नहीं है। ये हमारी बिल्कुल ओके है। इसकी सर्विस भी अच्छी खासी हुई पड़ी है। अदरवाइज़ हम इसमें ब्रश से इसको क्लीन करते। हम इसके ये बेरिंग जहाँ से हमारा शाफ्ट घुसता है ये भी ठीक है, इसमें भी कोई ऐसा कोई दिक्कत नहीं लग रही। अब हम क्या करेंगे, अब इसको शाफ्ट लगाने के लिए ये जो हमारा शाफ्ट है ना, ये देखो गंदा हुआ पड़ा है दोस्तों, ये दिख रहा है आपको। इसको हम क्या करेंगे, इसको घिस लेंगे हल्का हल्का। कभी भी ऐसा आपको कभी भी शाफ्ट लगा रहे हो आपको वॉइस की आवाज़ आ रही है तो हमारे ज़्यादातर या तो ये इसमें थोड़ा डस्ट वगैरह हो जाता है। इसमें क्या करो, इसको साफ़ करके ना जितना भी हो सके हल्का हल्का ऑयल करके या ग्रीसिंग करके इसको लगा दो। दोबारा आपकी ये वॉइस थोड़ी शॉर्ट आउट हो जाएगी। ये हम क्या करते हैं, जो ये रेगमार्क होता है हमें हार्डवेयर की दुकान पर आराम से मिल जाता है। इसको पकड़ के आराम से इसको क्लीन करना होता है बस। अब ये पूरा क्लीन हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, मूविंग ऑयल वगैरह डाल के। ये हमने डाल दी। अभी हम ब्लोअर दोबारा इसको लगाते हैं। इसमें भी हम ऑयल डाल देंगे थोड़ा सा।
ये हमको जब भी कभी लगानी है तो कोशिश करें साफ का एक कट पीस होता है। ये देखो दोस्तों, एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख रहे हो आप शाफ्ट, ये कटा हुआ निशान है और ये राउंड्स में है। ये जब भी लगेगा ये स्क्रू इस पर घसा जाता है, जो कटा हुआ साउंड होता है। ये देखो आराम से लग गया दोस्तों। और इसके ऊपर हम कोयल लगा के इसको ये दोस्तों उसका डिस्प्ले का कनेक्टर लगाते हैं। ये हमारे लोग भी सारे बैठ चुके हैं। इसकी पहचान भी होती है कि देखो यहाँ से नीचे का लोग इसको मिल गया। तो दोस्तों ये हमारा ब्लोअर का काम हो गया। अब ये ब्लोअर कभी वॉइस नहीं करेगी। अभी हमारा इंडोर बिल्कुल ओके है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। थैंक यू दोस्तों।